शिमारू के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। Now we go to the year 1976 where Panjab had a release of a Rajesh Khanna movie, Mehbooba. Mehbooba was a different story of reincarnation. And because it is reincarnation, earlier generation had classical music and the next generation, Rajesh Khanna was playing the guitar. So, is gaane ka sabse successful gaana is Mere Naina Sawan Bhado, very successful by Kishore Kumar as well as Lata Mangeshkar. However, I want to highlight Pancham's effort in the classical song sung by Manna Dey Sahab, गोरी तोरी पैजनिया. अब ये गाना एक कोर्ट रूम में एक नर्तकी डांस कर रही है एंड इट्स अ 5 to 6 minute सॉन्ग वेयर द डांसर इज डांसिंग इन द कोर्ट. नाउ क्लासिकल स्टेप्स को आपको कोरियोग्राफ करना है और उसको म्यूज़िक देना है और म्यूज़िक जनरली पहले दिया जाता है. तो नॉर्मली लोग क्या करते हैं, स्टॉक म्यूज़िक लगा देते हैं और डांस फिट कर देते हैं. पंचम ने यहाँ आई एम वेरी पर्टिकुलर अब कि उस गाने का वीडियो अगर आप देखेंगे तो 1 minute and 21 seconds पे एक परकशन पीस शुरू होता है जहाँ पे तबला बजता है, तबला तरंग बजता है एंड मैनी अदर परकशन इंस्ट्रूमेंट्स एंड हेमा मालिनी इज डांसिंग एंड वेन यू सी दैट यू वंडर कि इतना ब्यूटिफुली सिंक्रोनाइज कैसे हुआ. आई रेड समवेयर दैट ही हैड कॉल्ड डांस एक्सपोनेंट पंडित गोपी किशन जी, उनको पहले बुलाया था उनके स्टूडियो में कि मैं ये गाना कंपोज़ कर रहा हूँ, मुझे ऑर्केस्ट्रेट करना है, तो प्लीज़ शो मी कि आप डांस कैसा करेंगे. तो पंडित गोपी किशन जी ने डांस किया, उन्होंने रिदम पैटर्न सेट की और नाउ व्हेन यू सी दैट सॉन्ग इन दिस पर्सपेक्टिव यू विल रियलाइज के हाउ मच ही वाज थिंकिंग अबाउट हिज सॉन्ग्स. एवरी सेकेंड पे हेमा मालिनी रिस्पॉन्सेज आर सो वेल सिंक्रोनाइज विथ हिज परकशंस एंड एक परकशन दो परकशन नहीं बजाया उसने, मृदंगम, पखवाज, तबला तरंग, multiple of them synchronized in that 1 minute. That is what R.D. Babbar is. Dedication towards his work, absolutely, towards the song, towards the movie. Absolutely. 1977 had Hum Kisi Se Kam Nahi, which again was one of the biggest hits of R.D. Barman and Nasir Hussain put as a combination. Us film mein ek competition song, 4 back-to-back songs, wo ek naya format tha. फिर बचना है हसीनो जो गाना था वो रिक्रिएट किया गया विथ रणबीर कपूर एंड देन उसमें एक बहुत अच्छी कव्वाली थी. सो ये लड़का हाय अल्लाह हमको तो यारा तेरी यारी क्या कहें उस फिल्म के म्यूज़िक को. ऑन द वन साइड ही इज़ क्रिएटिंग सच मॉडर्न म्यूज़िक एंड ऑन द अदर साइड इन द सेम ईयर ही इज़ डूइंग फिल्म लाइक किनारा एंड कर्म. किनारा इज़ एब्सोल्यूट क्लासिकल बेस्ड मूवी एंड कर्म इज़ अ थर्ड डायमेंशन जिसको कहते हैं ना कि पायस, बिल्कुल होली टाइप ऑफ म्यूजिक, भगवान का म्यूजिक, दैट काइंड ऑफ म्यूजिक ही गेव इन द मूवी कर्म. सो आदमी की कैपेबिलिटी क्या थी कि एक रेनबो में जितने कलर्स होते हैं सारे कलर्स पंचम के पास थे. 78 में कस्मे वादे, अ म्यूजिकली हिट फिल्म बाय रमेश बैल एंड 78 में हॉलीवुड के एक प्रोड्यूसर कृष्णा शाह came to India making a English film and a Hindi film, I mean taking the same star cast but doing films in both languages. English film mein toh sirf background music tha and Hindi film mein background music and songs the. And jab wo India aaye, toh music department mein he wanted the number one and he didn't have to look for anybody except R.D. Barman. Hollywood mein background music by R.D. Barman rakha gaya, which speaks volumes of somebody's trust and faith in that music director. And Shalimar ka jo sound tha, itna modern, itna different. Of course, there's a story about how his music arranger K.C. Lord engaged the musicians from Jazz Yatra and wo sound record kiya hai. But R.D. delivered the best. 79 mein agar hum jaate hain, toh wahan once again we have Jurmana on one side and the great gambler on the other side. Great gambler ka thoda sa zikr karun to it had songs in different cities of the world. Pehle Amitabh Bachchan Cairo jata hai, Cairo se Italy, Rome and I think one of the Spanish countries. Every city mein there is a song with a different flavor and R.D. Barman has done marvelous job in, you know, different genres of music. पहले प्यार की भूलना खाते याद है मुझको.
इजिप्ट में रक्का सा मेरा नाम, तो अरबिक म्यूजिक का यूज हुआ है। शक्ति सामंत कुड नॉट हैव थॉट अबाउट एनीबडी एल्स अदर देन आरडी वर्मन फॉर दिस सब्जेक्ट। नॉट जस्ट द मूवी, उन्होंने उनके एनवायरमेंट और सराउंडिंग्स का भी एसेंस लिया था कंट्री वाइज। इनफैक्ट आई विल ड्रॉ गुलजार साहब फ्रेज के आर डी बर्मन यूज टू गिव विजुअल्स टू अ डायरेक्टर के जब मैं साउंड देता हूँ तो आपको यू विल देन रियलाइज कि अब मुझे पिक्चराइज क्या करना है, कैसे करना है। सो दैट वॉज हिज एबिलिटी टू विजुअलाइज अ सिचुएशन।